हेलो फ्रेंड, तो इस वीडियो में मैं बनाने वाला हूँ एक ऑटोमेटिक सोल्डरिंग वायर डिस्पेंसर। इस ऑटोमेटिक सोल्डरिंग वायर डिस्पेंसर से आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट को आसानी से सोल्डरिंग कर सकते हो। इसे कैसे बनाते हैं फुल डिटेल्स इस वीडियो में दिखाया है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आगे देखने के लिए। नाउ लेट्स स्टार्ट।